क्या आप जानते हैं कि 2 अदद लौंग और 1 गिलास पानी रोजाना पीने से आपके जिस्म के अंदर कौन सी तब्दीली वाक़या होती है। साइंसी तहकीक से ये बात साबित है कि लौंग के अंदर एंटीऑक्सीडेंट, एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी खसूसियात पाई जाती हैं। आज के प्रोग्राम में मैं आपको 7 इसके साइंसी फ़वाइद बताऊंगा जो साइंस ने साबित किए हैं, जो रिसर्च से साबित है। 7 ऐसी बीमारियां बताऊंगा जिनके अंदर आप लौंग का पानी इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले नंबर पर लौंग का पानी हाजमे के लिए बहुत ही बेहतरीन चीज है। लौंग का पानी हाजमे के इंजाइम्स को मुतहर्रिक करता है, जिससे बदहजमी, गैस और तेजाबियत का खात्मा होता है। दूसरे नंबर पर साइंसी तहकीक से ये बात भी साबित हुई है कि लौंग शुगर को कंट्रोल करता है। शुगर के मरीजों के लिए लौंग का पानी बहुत ही मुफीद है। तीसरे नंबर पर लौंग के पानी से कुव्वत मुदाफ़ियत में जबरदस्त इजाफा होता है, क्योंकि इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट खसूसियात भी पाई जाती हैं जो हमारे दिफाई निज़ाम को मजबूत बनाता है, मौसमी नज़ला, जुकाम और बीमारियों से महफूज रखता है। चौथे नंबर पर लौंग के अंदर यूजिनोल की मिकदार बहुत ज़्यादा पाई जाती है, जो सोजश को कम करती है, जिगर की सफाई करती है, खून की सफाई करती है, जोड़ों और जिस्मानी दर्दों में इंतहाई मुफीद है। फैटी लीवर से अफाका मिलता है। लौंग का पानी आपको ज़बरदस्त ताकत फराहम करने के साथ साथ आपके जिस्म की डिटॉक्सिफिकेशन भी करता है। पाँचवें नंबर पर लौंग के अंदर कुदरती तौर पर एक्सपेक्टोरेंट की खसूसियात पाई जाती हैं, मतलब ये बलगम को निकालता है, फेफड़ों की जमी हुई बलगम को खारिज करता है और खारिज करने के बाद दमा और सीने की जकड़न से आराम देता है। नज़ला, जुकाम और खांसी में मुफीद है, गले की खराश और सोजश को कम करता है। छठे नंबर पर लौंग के अंदर एंटीसेप्टिक खसूसियात पाई जाती हैं, यानी ये दांतों और मसूड़ों की सोजश को कम करता है। दांत के दर्द के लिए तो आपने लौंग के तेल का सुना होगा, इससे दांत मजबूत भी होते हैं, मुंह से बदबू का खात्मा होता है, दांत दर्द से फौरी आराम मिलता है। सातवां और आखिरी फायदा लौंग के पानी का ये है कि इससे मेटाबॉलिज्म तेज होता है और जिस्म की फालतू चर्बी को तेजी से पिघलाता है। इससे भूख कम लगती है। इससे भूख तो कम लगती है लेकिन कमजोरी नहीं होती, बल्कि ताकत मिलती है, ताकत फराहम करता है।